अरे बाप रे बाप मोदी जी, कैसे यह चोर इंडिया में चोरी करके बच जाता है। दरअसल यह आदमी इंग्लैंड के होता है और ये अपने दुकान पर काम कर रहा होता है। तभी गोरा अंग्रेज आता है और इससे कहता है, अगर तुम इंडिया में जाकर सलमान खान के घर में बहुत ही बड़ा तिजोरी रखा है और तुम उस तिजोरी को चुरा कर ला दोगे तो मैं तुमको 20 लाख रुपए दूंगा, लेकिन यह काम को नहीं कर पाओगे तो मैं तुमको हमेशा के लिए अंधा कर दूंगा। और यह आदमी गोरा अंग्रेज का बात मान लेता है और सलमान खान के घर चोरी करने चला जाता है और तिजोरी को खोज लेता है और तोड़ने लग जाता है। लेकिन लास्ट में इस तिजोरी से जो निकला वह देखकर इस चोर का बीपी हाई हो जाता है, लेकिन वह देखने से पहले मेरे प्रभु, जो कोई भी इस वीडियो को देख रहा है उसके माता पिता की उम्र बढ़ा देना। लेकिन उसके लिए करना क्या पड़ेगा आपको? इस वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके, कमेंट में हर हर महादेव। सच में यार, ये चोर सलमान खान के घर चोरी कर लेता है और सारा तिजोरी का पैसा इंग्लैंड लेकर चला जाता है।